बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, नोमी भाई आपकी खिदमत में हाजिर है। देसी जड़ी बूटियों और नुस्खाजात की पसवाई तसल्ली बख्श की जाती है। ये हैं जनाब अंसार स्टोर। आज हम अपने सब्जेक्ट से हट के आपको कुछ बताना चाह रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। तो ये जनाब जो जड़ी बूटियों का मरकज़ होता है, तो आज के दौर में जबकि एलोपैथी अरूज के ऊपर हो, उसके बाद जड़ी बूटियों का अगर सहारा लिया जाए तो उसके बारे में हम आपको बताते चलें कि देखो, अगर एलोपैथी का जो कोई दवाई बंदा लेता है, उसको बिलफर्ज अगर बुखार हो गया, वो फ़ौरन से एक दो टैबलेट ले लेगा, उसको फ़ौरन से आराम भी आ जाएगा। क्योंकि एलोपैथी का जो तरीक़ाकार है वो है क्विक एक्शन। लेकिन उसके दूसरे मुतबादल अगर देखा जाए, जड़ी बूटियों से इलाज करना अगर आप शुरू कर दें तो उसका ये फ़ायदा होता है कि इन केस अगर आपको फ़ायदा नहीं हुआ तो नुकसान भी नहीं होगा। एलोपैथी जो है वो यही कुछ करती है कि अगर उसका फ़ायदा ना हो तो साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। इसके बारे में हम आपको बताते हैं जनाब। ये इसमें मुख्तलिफ नुस्खा जात जो हैं वो पड़े हुए हैं, जिनमें एक दो के बारे में हम आपको ज़रूर बताएंगे। अगर आप मास्क बाकायदगी से इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। इन केस नहीं कर रहे तो हम भी कोविड-19 के हवाले से आपको बताते चलें कि ये नहायत ही ज़रूरी चीज़ है। और जब भी कोई बंदा बीमार होने लगता है तो सबसे पहला जो अटैक होता है वो बंदे के गले के ऊपर होता है। कि जब बंदे का गला सबसे पहले ख़राब होगा, खराश आनी शुरू हो जाएगी, तो उसके बाद फिर उसको फ्लू होगा और फ्लू के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता बुखार होने शुरू हो जाएंगे। ये एक तरीक़ाकार है। लेकिन अगर आप उसको इनिशियल स्टेज के ऊपर रोक लें तो फिर ना आपका गला ख़राब होगा और ना ही फ्लू और फिर बुखार। तो उसका आसान तरीका हम आपको बताते चले। मलट्ठी आप ले लें, उसको थोड़ा सा पीस के पानी में डाल दिया और पानी वो एक घूंट आप पी लें, एक घूंट और उसमें डाल दें। अगर यही तरीक़ेकार उसका 1 से 3 दिन तक आप इस्तेमाल करें तो आपका गला बिल्कुल ओके हो जाएगा। और फिर जब गला आपका ठीक होगा तो उसके बाद कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। ना तो आपका फिर गला ख़राब होगा, ना फ्लू होगा और ना फिर बुखार आएगा। तो ये इसका तरीक़ेकार है जनाब। इन केस आपके पास मुलट्ठी मौजूद है तो आप रूटीन में भी उसको मुंह में दबा के चबा सकते हैं और आहिस्ता आहिस्ता उसको चबाते रहे। उसका रस जो है वो आता रहेगा और साथ साथ आपका गला जो है वो हमवार होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, ये हमारे हकीम साहब भी हैं और साथ साथ ये छोटी छोटी चीज़ें जो बता रहे हैं, तो हमने भी ये सारी चीज़ें नोट की और एक दो तो लाजमी हमने आपको बतानी थी। जैसे मलट्ठी के बारे में हमने ज़िक्र कर दिया, तो मलट्ठी को अगर पीस के इस्तेमाल किया जाए, किसी भी किस्म की खांसी अगर आपको लगी हुई है तो भी इजीली जो है वो उससे फ़ायदा हो सकता है। पानी उसका इस्तेमाल करें, उसको मुंह में दबा के चबाएं और ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से हैं। और इनके पास जनाब ये सरसों का तेल पड़ा हुआ है और सरसों का तेल जो है वो दूसरे तेलों से हमारे आइडिया के मुताबिक बहुत अच्छा है। जैसा कि किसी पहलवान को एक टिन किसी बंदे ने गिफ्ट पे दिया और कहा कि ये टिन घी का है, आप इसको इस्तेमाल करें, देसी घी है। तो उस पहलवान ने जो आगे से फरमाइश कर दी, तो उसने कहा भैया, अगर आप मेरे ऊपर कोई एहसान भी करना चाहते हैं और खिदमत भी करना चाहते हैं तो यही टिन अगर आप तब्दील कर दें, मुझे आयल का दे दें और आयल भी देसी सरसों का होना चाहिए। तो ये जो देसी सरसों का जो तेल होता है, इसका ये है कि इसकी मालिश कर ली जाए और नहाने के बाद, नहाने से पहले, एनी टाइम बंदा उसकी मालिश कर ले तो जनाब इसका बहुत फ़ायदा होता है। और ये जिस्म में जैसे जैसे इसको ज़ोर ज़ोर से आप मालिश करेंगे तो ये जिस्म के अंदर जो हैं वो बड़े खलियात, उनको जनाब बड़ा
सुकून मिलता है, वो परवान चढ़ते हैं और बंदे की जो कुव्वत मदाफ़त है उसमें इजाफ़ा होता चला जाता है। और जब कुव्वत मदाफ़त बढ़ जाती है तो फिर ये छोटे मोटे जो अटैक होते हैं इनसे बंदा बचा रहता है। तो ये सारी चीज़ें ये पंसार स्टोर पे हमारे जो बहुत ही अच्छे भाई और ये सारे नुस्खा जात ये बनाते भी रहते हैं और उसकी पसवाई भी करते हैं। अगर कोई नुस्खा आप बनाना चाहें तो जनाब इनसे पसवाई करवा सकते हैं। तो ये ढेरी हसनाबाद काला का है, सस्ता बाज़ार में ये स्टोर जो है ये मौजूद है जनाब। और यहाँ पे इस किस्म की हर चीज़ जो है वो मुयस्सर है। इसके साथ ही जनाब हमें दीजिए इजाज़त। सस्ता बाज़ार, ढेरी हसनाबाद, रावलपिंडी में ये सारा जो है सिस्टम चल रहा है। हम आपको खुशामदीद कहते हुए उसके बाद अब आपसे चाहेंगे जनाब इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा जी। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।